पहली बार मदीना मुनव्वरा में इतनी शदीद बारिश हुई 2024 के अंदर। आप देख सकते हैं कि पानी जो है वो बिल्कुल इतना ऊपर आ गया है कि जो छोटी गाड़ियां वो उसमें मुकम्मल जो है वो आपको डूबती हुई दिखाई दे रही है। और ये बिल्कुल जो मदीना मुनव्वरा है हरम शरीफ के बाहर का रोड है, ये आप देख सकते हैं। मनाज़िर देखें आप, माशाअल्लाह। एक तो बारिश हो रही है, इस बात का क्या कहना है, लेकिन दूसरा ये है कि यहाँ पे जो है इतनी शदीद बारिश जो है ये पहली दफ़ा कहा जा रहा है कि इतनी तेज़ और इतनी ज़्यादा बारिश हुई है, जिसके बायस गाड़ियाँ जो है और उनको भी काफ़ी मुश्किलात का सामना जो है वो दिखाई दिया। ये बिल्कुल हरम की वीडियो है, आप देख सकते हैं। बिल्कुल ऐन गुंबद हज़रा के सामने बारिश के मनाज़िर आप देख सकते हैं। माशाअल्लाह सुबहान अल्लाह, बहुत ही खूबसूरत मनाज़िर हैं। बारिश के वक्त यहाँ जितने भी अहबाब होते हैं वो बिलखसूस यहाँ पे रहना पसंद करते हैं और इसको एंजॉय करते हैं। तो जो बाहर का एरिया है, जो बाहर रोड वगैरह है, वहाँ चूँकि बहुत ज़्यादा बारिश हुई है और एक किस्म का नदी नालों वाला जो है सूरत हाल बन गई है। लेकिन यहाँ हरम में जो है बारिश के मनाज़िर आप ये देख सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत बारिश है। अल्लाह ताला आपको भी यहाँ आना नसीब करे। इंतहाई खूबसूरत वीडियो आपके साथ जो है वो शेयर की जा रही है। वीडियो को देखें, लाइक कमेंट शेयर लाजमी कीजिएगा। मज़ीद वीडियोस के लिए चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा।